गाइस सबसे पहले आप सही को हमारे तरफ से ईद मुबारक। एंड देखो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है हम लोगों को। आज हम लोगों ने करा है छुट्टी। एंड हमको बताओ कि हमारा जो ड्रेस है वो क्या सा दिख रहा है। बाकी सही से दिख नहीं रहा होगा। एंड मैं फ़ोटोज़ वगैरह पोस्ट कर दूँगा। बाकी ये मस्जिद से हम लोग नमाज पढ़ के आए हैं अभी। एंड सोचा क्यों ना एक ब्लॉग बना लिया जाए, मतलब जस्ट फॉर फन के लिए हम लोग बना लेते हैं कभी कभी। वैसे तो मैं वीडियोस अपलोड नहीं करता। तो बाय। एंड सारे लोग ईद मुबारक लिख दो कमेंट बॉक्स में, मैं सुनना चाहता हूँ भाई, कोई मेरे को तो बोलो।